हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि ये देखिए मैंने मिर्ज़ापुर 2 डाउनलोड कर रखा है और इसमें वॉइस नहीं आ रहा है। इसमें आवाज़ जो है वो नहीं आ रही है। मेरे जो भी प्लेयर है उसमें मैंने देखिए फुल साउंड कर दिया, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है। मैं एम आई का मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ, इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसी का सॉल्यूशन लेके आया हूँ मैं। तो ये देखिए नहीं आ रही है, तो मैं इसको बंद करता हूँ। आपको क्या करना है, आप अपने प्ले स्टोर में जाइए, प्ले स्टोर में जाके सर्च करिए प्ले इट। प्लेट सर्च करने के बाद ये देखिए आपको ऊपर ही दिख जाएगा, इस पर क्लिक करिए और इसको ये देखिए, और इसको ओपन करना है। आपको ओपन करने के बाद ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा और जस्ट आपको यहाँ पे ये चालू कर देना है। चालू करने के बाद एक डिम्पी को सेकंड, पढ़ाई के लिए लखनऊ ये भेज देखिए, दें। ये मिर्जापुर फिर अब सेफ चालू हो नहीं गया। है। ये देखिए चालू हो गया, वॉइस भी आ रही है। अब तो वॉइस भी आ रही है अच्छे से। तो ये प्लेट करके एक ये प्लेट करके एप्लीकेशन है, आपको इसको इंस्टॉल करना होगा। और इंस्टॉल करने के बाद आप इसमें देख सकते हैं। और आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो ऐसा कुछ मिर्ज़ापुर 2 देखने में, तो मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उसका सॉल्यूशन बताऊंगा। मेरे को तो अभी ये प्रॉब्लम दिखा, तो मैंने इसका सॉल्यूशन निकाल दिया। अगर आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।